अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम हैदर अली है और आप इस वक्त देख रहे हैं प्रॉपर्टी वन का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज। आज मेरे साथ मौजूद हैं CEO ब्रदर डेवलपर्स शेख सुलेमान साहब। आज हम इनके प्रोजेक्ट दी स्काईलाइन मॉल एंड रेजिडेंसी की साइट के ऊपर मौजूद हैं। इनसे जानेंगे कि इस वक्त जो कंस्ट्रक्शन की क्या अपडेट है, बिल्डिंग की क्या टाइमलाइन है। सुलेमान भाई, आप हमें बताइएगा कि ये जो माशाल्लाह आप लोगों ने काम किया है, ये कितने टाइम पीरियड के अंदर किया है और नेक्स्ट आप लोगों की क्या स्पीड होगी इसके हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं प्रॉपर्टी वन की टीम को अपनी स्काईलाइन मॉल की साइट के ऊपर वेलकम कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ पे 7 मार्च को इस प्रोजेक्ट की डिगिंग की थी, जो कि चेयरमैन चौधरी औरंगजेब साहब ने अपने दस्ते मुबारक से की थी। और ड्यूरिंग रमज़ान इस माशाल्लाह मेगा डिगिंग को कंप्लीट किया गया। 2.5 कनाल से ज़्यादा की जो हमारी डिगिंग है वो कंप्लीट की गई और अभी हमारा लीन वर्क हो चुका है। उसके बाद कंपैक्शन हो चुकी है उससे नीचे, और शोरिंग का काम, और उसके बाद जो हमारा लीन वर्क है वो कंप्लीट हो चुका है। जो वाटर टैंक्स हैं उसका बेड ऑलमोस्ट रेडी है। और ये जो हमारी आप देख रहे हैं, आप जैसे कि वीडियो में बेसमेंट की जो राफ्ट तैयार हो रही है वो इंशाल्लाह ताला विद इन 5 to 6 डेज कंप्लीट की जाएगी। और यहाँ पे पूरी बिल्डिंग का जो इसके ऊपर टाइम लगा है, पूरी बिल्डिंग का ये एक कह लें कि बुनियाद ये बन रही है। और आप इसको देखें तो विद एक्सपर्ट ओपिनियन और इसकी ड्राइंग के मुताबिक प्रॉपर यहाँ पे काम किया जा रहा है। 24 आवर यहाँ पे काम स्टील वर्क का हो रहा है और इंशाल्लाह ताला 4 से 5 दिन में इसको हम कंप्लीट कर देंगे। बहुत ज़बरदस्त। अच्छा सुलेमान भाई, मुझे ये बताइएगा कि जब पिछली दफ़ा हम आपके पास आए थे तो आप लोग इसके जो रेट्स के हवाले से कुछ बता रहे थे कि रेट्स वगैरह चेंज करने का हमारा प्लान है, तो कब तक एक्सपेक्टेड है? हमारे देखने वाले कब क्या एक्सपेक्ट करें कि आप कब इसके रेट्स रिवाइज करेंगे ताकि उस हवाले से वो अपनी इन्वेस्टमेंट को सिक्योर बना सकें? अगर मैं रेट वाइज मैं आपको अपडेट कर दूं, हमने जब इसकी लॉन्चिंग की थी तो तब हमने कहा था कि हम डिगिंग पे रेट चेंज करेंगे। हमने बड़ा एक लिमिटेड सा चंक सोचा हुआ था कि हम इसका 30% सेल करेंगे ऑन प्री लॉन्च रेट्स, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसका रिस्पांस इतना आया कि 70% प्रोजेक्ट प्री लॉन्च रेट्स में सेल हो चुका था। अभी हमने कहा था कि 4th to 5th लैंडर पे जाके हम इसका रेट चेंज करेंगे, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि 4th to 5th लैंडर पे हमारे पास कोई चीज़ बचेगी। विद इन मंथ इंशाल्लाह इसका हम रेट चेंज कर देंगे। और रेट चेंज करने की वजह सिर्फ ये नहीं है कि हम लोग इसको करें रेट चेंज करके हम लोग प्रॉफिट कमाएं। हमारे जितने कस्टमर्स हैं वो अपने इसके ऊपर जब वो इन्वेस्ट करते हैं, ये उनके लिए की भी रेट चेंज हमारे पास यूनिट है या नहीं है, टोटल पेमेंट प्लान का रेट चेंज कर दिया गया है ताकि वो भी अपनी चीज़ को रीसेल करना चाहते हैं तो हम भी अवेलेबल हैं, आप भी अवेलेबल हैं, वो अपना यूनिट प्रॉफिट में सेल करेंगे इंशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त हो गया। अच्छा सुलेमान भाई, मुझे एक ये बात बताइएगा कि रेट्स कितने एक्सपेक्टेड हैं कि इंक्रीज होंगे इसके अंदर? इंशाल्लाह ताला पैसे पहले जो हमने कंपेयर किया था, इसमें जितनी लोगों ने डाउन पेमेंट दी हुई है तकरीबन उतना उनको प्रॉफिट हो चुका है। बिल्कुल। और नेक्स्ट भी इंशाल्लाह कमर्शियल से लेके रेजिडेंशियल तक अगर बात की जाए 7 लाख से लेके 50 लाख रुपए का यहाँ पे कैपिटल गेन हो चुका है। बहुत ज़बरदस्त हो गया जी। तो नाज़रीन, ये आप लोगों ने सुना है कि इसके रेट्स भी रिवाइज होने जा रहे हैं। फिर उसके अलावा इसकी जो कंस्ट्रक्शन है आप लोगों के सामने है, यहाँ पे 24/7 काम हो रहा है। अगर आप लोग इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सुलेमान भाई बताइएगा कि इसकी बुकिंग का क्या प्रोसेस होगा? बुकिंग हमारा 25% से इसकी डाउन पेमेंट स्टार्ट होती है और बड़ा ही इजी पेमेंट प्लान 36 माह का प्लान है और 24 माह के अंदर इंशाल्लाह ताला आपको हम डिलीवरी देंगे। यही एक वजह है कि हम इसकी कंस्ट्रक्शन भी विदाउट एनी डिले कर रहे हैं, क्योंकि नेक्स्ट आगे जुलाई अगस्त में बारिशों का मौसम आ जाता है, तो उसकी वजह से हम इसकी जितनी स्पीड ऑफ कंस्ट्रक्शन करेंगे हम इसको 2 साल के अंदर आपको डिलीवर करेंगे। और तकरीबन दोबारा डिफरेंस जो आएगा ऑलमोस्ट 7 लाख से लेके 60-70 लाख रुपए का कमर्शियल यूनिट के अंदर फर्क आएगा। और जितना मैं आपके व्यूअर्स को और अपने स्काईलाइन मॉल को देखने वालों को बताऊं कि लाहौर में ये बेस्ट प्रोजेक्ट बेस्ट रेट्स पे आपको मिलेगा। और प्रॉपर्टी वन दी बेस्ट है रियल्टर्स जो मेरे टाउन में इनका बेस करते हैं, और इनकी जो कमिटमेंट क्लाइंट्स के साथ होंगी हम उसको ऑन करेंगे और आप इनके साथ बुकिंग करवा सकते हैं जी। तो नाज़रीन, आप लोग स्क्रीन पर दिए गए हमारे नंबर पर हमसे रब्ता करके इस प्रोजेक्ट के हवाले से किसी भी किस्म की मालूमात हासिल कर सकते हैं, या फिर आप लोग यहाँ पे अपनी बुकिंग को सिक्योर बना सकते हैं। तो अभी स्क्रीन पर दिए गए हमारे नंबर पर हमसे रब्ता करें और इससे पहले कि रेट्स रिवाइज हो जाएं अपनी बुकिंग को सिक्योर बनाएं। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।